सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ओप्पो डिवाइस में ब्लूटूथ एयरबड्स अगर आप कनेक्ट करते हैं बट आपको साउंड नहीं आता, नो साउंड की अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो सिंपल आप यहाँ पे दो मेथड का यूज़ करेंगे। पहला मेथड तो ये कि आप अपने ओप्पो के डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट करके देखिए, फिर आप लोग ट्राई करें, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो आप जाए अपने ओप्पो डिवाइस की सेटिंग्स पे, उसके बाद आप लोगों को जाना होगा एडिशनल सेटिंग्स पे, देन आपको स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना होगा। रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें एंड आपको आपके ओप्पो डिवाइस की जो नेटवर्क सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है, जिसमें जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ठीक है, तो आपको यह मेथड का यूज़ करना है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।